अख लड़ी बदो बदी मौका मिले कदी कदी। अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पार्क में स्टंट्स मारने जाना है। बाय। अस्सलामुअलैकुम, अल्लाह ताला की रहमत करम और फजल के साथ आज की वीडियो का करते हैं कि आगाज़। तो आज हम अभी मौजूद हैं टोलंटन मार्केट में। टोलंटन मार्केट पंजाब की सबसे बड़ी बर्ड डॉग मार्केट है, फ़िश मार्केट है, जहाँ पे आपको जो है वो एक से एक नस्ल के जो है वो आपको कुत्ते बिल्ले जो है वो परिंदे आपको देखने को मिल जाएंगे। ऐसे ही ऐसा तो हाँ जी ऐसे ही है। तो दूसरा ये है कि पूरे लाहौर को यहाँ से चिकन सप्लाई होता है, जो कि सुबह फजर के टाइम से लेके रात इशा तक जो है वो धड़ाधड़ मुर्गियों की जो है वो हलाकत हो रही होती है। तो आइए आपको दिखाते हैं, एक छोटे से टाइम पीरियड में हमने इसको दिखाने की कोशिश की है। उम्मीद करता हूँ आपको ज़रूर पसंद आएगी, ज़रूर देखिएगा।